भाई साहब जब फार्मिंग का इतना चस्का नहीं था लोगों को, मतलब पुराने टाइम पे आज से 25-30 साल पहले, जब कौन से ट्रैक्टर ब्रांड होंगे जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध थे अपनी फार्मिंग में, स्पेशली एमपी के रीजन में, यूपी के रीजन में। चलो बता देता हूँ। नंबर 3 पे आता भाई एचएमटी का जब बहुत ज़्यादा ही क्रेज़ था, लेकिन उससे ज़्यादा क्रेज़ था भाई नंबर 2 वाली का, और उसका था जेटर का। भाई ये जेटर कंपनी अलग ही आती थी उस टाइम पे। मेरे को नहीं लगता तुम में से बहुत सारे लोगों ने इसका नाम भी सुना होगा, सुना है तो बता देना। और नंबर 1 है भाई साहब जो अभी भी चल रही है, और वो वन एंड ओनली आइसर ट्रैक्टर्स। आइसर तो भाई बहुत पुराने समय से चलते आ रही, मंदे समय से चलती आ रही। महिंद्रा भी चलती थी लेकिन इतना नहीं जितने जेटर और ये सब चलते थे।